बख्तियारपुर के प्लेटफॉर्म संख्या 1 की ये तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं। यह घटना आज दोपहर 2:30 बजे के करीब घटित हुई, जब दिल्ली से मालदा जाने वाली फरक्का एक्सप्रेस थ्रू लाइन से गुजर रही थी। वहीं इसी बीच अचानक ट्रैक पार करते हुए 2 महिलाएं इस ट्रेन के चपेट में आ गई। वहां मौजूद स्थानीय लोगों ने बचाने का प्रयास किया, मगर तब तक देर हो चुकी थी। महिलाओं की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। तस्वीरें आप देख सकते हैं।